वीडियो स्टार्ट हो गया सर। आप वहाँ खत्म हो जाएगी क्या? इधर नहीं है, अभी बहुत आगे जाना है हम लोग। ये रहता है, टाइमिंग रहता है 25 से 30 मिनट रहता है। नदी तो वही तो चंडीगढ़ जाता सर। आपको लॉन्ग वाला राफ्टिंग करना है, उसका वो आपका 1.5 घंटे का राफ्टिंग रहता है। 1.5 घंटा रिवर में लगेगा आपको। हाँ, उसका चार्ज मैक्सिमम 20,000 के आसपास रहेगा इसका चार्ज सर। आपको कोई तो अपने मर्जी के लेते हैं, टूरिज्म द्वारा ये 8,500 का है। ये 8,500 का है। आपका तो ऑनलाइन बुकिंग ही होगा ना। पैराग्लाइडिंग करने जाना है ना आप लोगों को, ये पहाड़ के पीछे होता है आगे, वहीं से आए। कपल को पड़ेगा मैडम इसका विद वीडियो सारा इशू 9,000 के आसपास पड़ेगा। डिस्काउंट करना है तो कंपनी के थ्रू 1,000 रुपीज़ कर सकते हैं, इतने, इससे कम नहीं। ऐसे 3500 रुपये एक लाइक है, उसके बाद 500 वीडियो हो गया। वीडियो भी लिया होगा ना आपने पैराग्लाइडिंग? नहीं, वीडियो आपको एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा। पैराग्लाइडिंग उड़ने का और राफ्टिंग का वो रहता है। हाँ जी, वीडियो का एक गाइड का रहता है। और क्या रहता है? एक गाइड का ही रहता है वीडियो का, और पैराग्लाइडिंग भी गाइड का रहता है। इतना जिसकी काम करे 2 पैसा हमारा भी करे। अभी मैडम पानी कम है, जब पानी होता है अप्रैल में ये सारा पत्थर ढक जाता है। ये लेवल बहुत हाई रहता है, कंटिन्यू वेव्स होता है 9+। ये पूरा खड़ा होके चलता है इस तरह। उस टाइम में, इस टाइम को आप लोग भीग चुके होते पूरे। हाँ, गिर भी जाते, बोट भी पलट जाते हैं, डरने वाली बात नहीं है। हाँ, ये बोट उठा के फिर अंदर डाल के फिर आगे चलना पड़ता है। कुछ नहीं होता मैडम, ये जैकेट तब तक फ्लोट करता है जैसा कुछ नहीं। आप समुंदर भी पहुंचोगे तब भी डूबने नहीं देगा ये। आप लोगों को भीगना नहीं ना, भीगना है इधर बैठ जाओ आप।